अपना जायजा लेते रहने की आदत पड़ती है कोई भी ऐसा कारोबारी इंसान जो अपनी बिजनेस के नशे नुकसान का जायजा लेता हो वो कामयाब नहीं हो सकता और बसा औकात बड़े जबरदस्त खतारे में आ जाता है और जब ऐसे वक्त पता चलता है जबकि वो दीवालिया हो चुका जबकि उसके अब कारोबार को संभालने का कोई इम्कान भी बाकी नहीं रहता वो कारोबारी जो मुस्तकिल नजर रखता है अपने कारोबार के नफा नुकसान पर चाहे उसका पहले ही साल में बहुत बड़ा मुनाफा न हो लेकिन बड़ा खसारा भी नहीं होता और बिल आखिर वो तजुर्बों से सबक सीखते सीखते एक वक्त वो आता है जबकि वो अच्छा नफा कमाने लगता है हर वो इंसान में से जो अपनी कमियों को दूर करना चाहता है यानी अपनी इसलाह चाहता है इसलाह का मतलब भी समझने की जरूरत है पहले जरूरत है अपनी कमियों को दूर करने की बीमार आदमी वो पहले मेकअप की बात नहीं सोचता पहले वो बीमारी से छुटकारे की बात सोचता पहले ही नहीं सोचता कि मैं गोरा कैसे हो जाऊं मेरी हाइट कैसे बढ़ जाए मैं स्लिम कैसे हो जाऊं ये सब नहीं सोचते तो पहली फिक्र तो ये होती है कि मुझे इस बीमारी से छुटकारा मिले अक्सर जो लोग अपनी इसलाह की तरफ आगे बढ़ते भी हैं कोई तो अगर बताने वाला नहीं मिलता तो उनके सहन में इसलाह का सही मफहूम ही है। है। तो नहीं आता वो तो मेकअप को इसलाह का मंजिल हैं बात समझ में आई वो मेकअप को इस्लाह इस्लाह कहते हैं बीमारियों से निजात गुनाहों से छुटकारे को आदतों के बदलने को अब किसी आदमी का गुस्सा बहुत था मगर वो पहले नमाज भी कभी कभी छोड़ दिया करता था अब उसने नमाज पाबंदी से पढ़नी शुरू कर दी नमाज से पढ़ने लगा नमाज लेकिन गुस्सा उसका जू कतु बाकी है तो वो तो ये समझता है कि मेरी इसलाह तो हो रही है इसलिए कि मैं नमाज पढ़ने लगा मैंने दाढ़ी रख ली मैं कुर्ता पजामा पहनने लगा उसका ध्यान इस तरफ नहीं जाता कि गुस्सा जैसी बीमारी अगर पहली की तरफ बाकी है तो इसको इसलाह नहीं कहा जाएगा किसी आदमी के झगड़े अपने खानदान में थे रिश्तेदारों में उलझन उसका पैसा सही तौर तो पर खर्च नहीं होता था कई रिश्तेदार खानदान में ऐसे थे जो जक़ तक के मुस्त थे बहुत परेशान थे और ये आदमी उनकी नहीं करता था लेकिन इसके दिल में सौदा आया उसने रात को सूर्य वाक पढ़नी शुरू की सूर्य फतेह पढ़नी शुरू की सुबह को सूर्य यासीन पढ़नी शुरू की और हर साल उमरा करने जाने लगा हाजी साहब हाजी साहब मशहूर हो गया वो समझने लगा मैं बड़ा दींदार हो गया मैं पहले नमाज भी नहीं पढ़ता था मैं हजर उमरा करने जाने लगा लेकिन उसके अखलाक भी खराब हुकूक बात के अतबार से बिल्कुल जीरो माँ से भी ठीक से बात नहीं करता रिश्तेदारों से भी गुजशता रहता है माल के खर्च करने की तकनीक भी सही नहीं है तो इसे कोई नहीं कहेगा जानने वाला कि इसकी इसलाह होगी ये सौ हज कर ले दो सौ उम्र कर ले इसलाह बिल्कुल नहीं तो इस जमाने में बहुत बड़ी तादाद है बाहिर दीन पर चलने वालों की लेकिन चूंकि वो समझ ही रहे कि इसलाह किसे कहते हैं इसलिए उनका बहुत सा वक्त और बहुत से अमाल लगता है कि कहीं राय नहीं चलेगा इसलाह असल में कहते हैं सबसे पहले दस मजबरत हो गई यानी वो तमाम चीजें जो उसके लिए नुकसानदेह हैं हलाक करने वाले आम फिर चाहते हुई लाठी कमी हो या हकूक को बात? वो दूर हो पहले आदतें जो खराब आदतें हैं वो छूटें। इनका पता तब चलता है जब आदमी को अपने जायजे की आदत पड़ती है और वो भी इस आईने में इस एतबार से कि उसे पता हो कि मुझे अपना चेकअप कैसे करना है क्या देखना है तो अल्लाह करे कि हम लोगों की इस एतबार से आदत पड़े हम लोग इसके आदि बने कि कभी कभी फुर्सत के वक्त में अपने बारे में सोचे मेरे अंदर क्या तब्दीली तब्दीलियाई मेरे अंदर बुखल था अब कुछ बुखल कम हुआ कि नहीं हुआ मेरे अंदर हसत था दूसरों की तरक्की को देखकर मैं खुश नहीं हो पाता था अंदर से मुझको अजीब तकलीफ होती थी जुबान से जाहिर करूं या न करूं किसी की दीनी तरक्की किसी की दुनियावी तरक्की देखकर मुझे अंदर से इनकबा होता था ये चीज मेरी खत्म हुई कि नहीं दूसरों की तरक्की देखकर मैं बेहद खुश होने लगा कि नहीं ये सब वो हैं चेकअप के तरीके अपना जायजा लेने का तरीका अपना बुखार देखने का थर्मामीटर पहले जिस तरह मैं अखबार पढ़ते वक्त तस्वीरों पर नजर डालता था अब फर्क पड़ा कि नहीं पड़ा पहले जिस तरह मैं सड़क पर चलकर बे के साथ इधर उधर देख लिया करता था उसमें फर्क पड़ा कि नहीं पड़ा और पड़ा तो कितना पड़ा अब मेरे दिल में नफरत का इंतकाम का शिकवे शिकायत का जज्बा देखो हरेक के लिए कोई ना कोई दुनिया में मोवी रहता है के लिए। कोई न कोई रहेगा किसी का खानदान में होगा किसी का रिश्तेदार होगा सारी दुनिया बहुत अकीदतमंद थी और चाहती थी हजरत मिर्जा मजहर जाने जाना को इस अगर लोगों से मोहब्बत करते थे तो उनकी बीवी उनके लिए बलाए जान अल्लाह की पनाह इतना सताती थी कि कोई ना कोई इंतजाम करते हैं दुनिया में बैलेंस करने के लिए अगर हर तरफ से तारीफी तारीफ हो तो आदमी तो बिल्कुल पागल बन जाए इसलिए कोई ना कोई इंतजाम रखते हैं तो आदमी हर आदमी के लिए ऐसे मौाक आते हैं कि उसके दिल में किसी से नफरत हो शिकायत हो अगर नफरत ना हो तो कम से कम शिकायत की ना हो उसकी बुरी खबर सुनने का इंतजार हो अगर आदमी का दिल इससे साफ हो गया चाहे जितना किसी ने मुझे सताया हो मैं उसका बुरा बिल्कुल न चाहूं यह है इसलाह ये है इसलाह तो इसलाह का जायजा लेने की जरूरत है कि मेरी इसलाह कितनी है तो जो जायजा लेता रहता है वो अलहदुल्ला अपनी कमियों को पकड़ता रहता है हाँ भाई इतना तो हुआ है लेकिन इतना वापी है इतना हुआ है इतना वापी इतना हुआ है इतना वापी मेरे अख्लाक थोड़े से बेहतर हुए अभी बहुत कसर है शुक्र की कैफियत मेरे दिल में थोड़ी थोड़ी आई अभी बहुत कसर है करोड़ों नेमतें हैं जिनका मुझे ध्यान ही नहीं है एक अल्लाह वाले शुक्र का अजीब मिजाज रखते थे और अपने बच्चों और अहले खाना को शुक्र की अजीब तरबियत देते थे अजीब अंदाज था उनका रोज नहीं हफ्ते में एक आदमरतबा उनका मामूल था ये जरा फुर्सत से होते थे जब सब बच्चों बच्चों को बुला लेते थे सब बेतकल्लुफ बैठ जाते थे और एक चीज को छू छू कर देखो ये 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 कुर्ता देखो ने कितना अच्छा दिया क्या है की नागर छू के कहते थे देखो कितनी की चादर दिया वाह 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 वा। क्या अच्छा तकिया दिया है वाह वाह वा, वा। देखो, देखो कितना अच्छा गद्दा दिया है देखो विवाह चल देखो वाह क्या अच्छा कमरा है कितना अच्छा है तो बाकी अजीब उनके चेहरे की कैफियत होती थी जिससे लगता था कि वो लुफ ले रहे हैं अंदर से वो अजीब तरह की मिठास महसूस कर रहे हैं और एक एक चीज को तो अल्लाह ताला की तरफ महसूस करके देखो कितना अल्लाह ताला तरी ये पलेट दी चमचा दिया प्याली दी खाना दिया दस्तर खान दिया वाह वाह कितनी अच्छी देखो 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 आंखें देखो दी नाक दी मोट दिए चेहरा दिया तो अल्लाह करे कि हम लोगों को अपना जायजा लेने की आदत अपना जायजा लेना बहुत मुफीद क्योंकि तो एक दिन तो हमारा जायजा लिया ही जाएगा ना तो सर से, बालों से लेकर पैरों के नाखनों तक का जायजा लिया जाए और जायजा लेने वाला ऐसा अली मुखबीर होगा कि तो उसके जायजे पर कोई शक की उंगली नहीं रख सकता इसीलिए सदन अहमद रजी को अक्सर यह जुमला कहते थे तो अपने बयानों में नसीहतों में खुतबों में हाशिबू कबल अन तो इससे पहले कि तुम्हारा जायजा लिया जाए तुम अपना जायजा खुद लिया करो अल्लाह सब सालिकों को इसकी तोहफी अदा कर पाए थोड़ी सी तो अपनी इसलाह अगर हमको अल्लाह ने दी है तो फिर ये अधूरी न रह जाए काम न रह जाए नापिस न रह जाए और उसका बहुत आसान तरीका है बहुत आमरी आदमी अपना जायजा जिसको जो अपना जायजा लेने का आदि बनता है वो दूसरों का जायजा लेने के लिए तैयार नहीं होता आम आता नहीं होता और ये फित्री बात है जो आदमी बड़ी बीमारी में फंसा हुआ है उसको दूसरों के नजर जुकाम की क्या फिक्र होगी बेचारे उसकी मौत के लाले पड़े हुए हैं वो हर वक्त उसी उजेबन में रहता है उसी फिक्र में रहता है उसको साहब पता है कि कहीं साहब को आज ठीक आ गई बारह बजे दो पहले इसे क्या मतलब तो बालिमन شغله हूँ आई बहू आई बड़ा खुश नसीब है वो शख्स जिसको उसकी कमियों की वजह से दूसरों के कमियों को देखने की फुर्स ही न उसकी अपनी कमियों के देखने की वजह से दूसरों की कमियों के देखने की और जब जायजा ले हम तो सिफात और आजाद का ले सिर्फ जाहरी आमाल का न लें सिफात और मौलाना आजाद मलनात रहमत सरमाया करते थे कि दीन नाम अल्लाह के हुक्म की, की वजह से अपनी आदतों को बदलने का है दीन नाम अल्लाह के हुम की वजह से अपनी आदतों को बदलती बड़ा अजीब जुमला है बहुत अजीब जुमला बहुत सादा मगर बहुत है। आदतों को बदलना आदमी के लिए बड़ा मुश्किल होता है तो दिन तथी तो का नाम और जाहदे में अगर रिपोर्ट आदमी को बहुत अच्छी ना मिले तो मायूस ना हो क्योंकि जो आदमी ईमानदारी से अपना जायजा लेगा अक्सर उसको अपनी गड़बड़ियां ज्यादा नजर आएंगी बिल्कुल मायूस न क्यों मायूस न हो इसलिए कि सबसे पहले तो उसको अपना जायजा लेने की तोफीक मिली ये कोई मामूली नमत है इस पर खुश हो अलहमदुल्ला इतनी फिक्र मुझे मेरे अल्लाह ने दी नंबर दो वज़ा मरु तुफ व यशफिन जब जायजे में पता चले कि मेरी फना फला अखिला रूहानी हमली किरदार की खराबियां हैं तो वो तो मेरी लापरवाही की वजह से है लेकिन अल्लाह के लिए तो कुछ मुश्किल नहीं है कि मुझे शिफा दे देंगी मालूम तो उसके बाद फिर ये तय करके उठे कि मैं कोशिश करता हूँ मेरे अल्लाह कि मेरी ये आदतें गुजर तो जाए आपसे मदद की दरखास्त अल्लाह मैं कोशिश करता हूँ फजूर की दुआ कहती हारहद बारे के ये मेरी कोशिश है सहारा आपका है आये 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 आये। ये मेरी कोशिश है और सहारा ईया का ना ये कोशिश है और इया का सहारे की दुआ है जिस दुआ से पहले कोशिश न हो बस आगे कुछ कहने की हिम्मत नहीं होती पहले बंदा ये कहें कि अल्लाह मैं कोशिश करता हूँ अपना जायजा जरूर लें जरूर लें जरूर लें अपना जो घर वाले लोग हैं जो कुंबे वाले लोग हैं वो ये भी सोचे कि मेरे घर का माहौल पहले से बेहतर हुआ या नहीं मेरे घर के अंदर गफलत के लम्हा कम हो रहे हैं और याद के लम्हा बढ़ रहे हैं नहीं मेरे घर के अंदर कह कहे गफलत वाले जो तो दिनों को मुर्दा कर देते वो कुछ कम हुए कि नहीं हुए और दो चार कतरे आंसुओं के अल्लाह के लिए निकलने वाले मेरे घर में मेरे बच्चों बीवी के बढ़े या नहीं बढ़ो जो इंसान इस तरह का जायजा लेगा इनशा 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 बहुत फायदा बहुत फायदा बहुत फायदा चिब्र का भी बहुत बड़ा इलाज है ये अपना जायेगा लेना बहुत बड़ा बहुत बड़ा जाए दो नेकियां हम करते हैं वो बहुत इंदाज करके शैतान हमको दिखाता है और दो हजार नेकियां नहीं कर पाते उधर शैतान तवज्जो नहीं जाने देता तो वो जो दो नेकियां बहुत इंदाज करके हम देखने लगते हैं उनसे तकबुर पैदा जब हम जायजा लेंगे तो वो दो हजार नजर आएंगे जो नहीं करते जो तो तकबर कहां रहा है? निदामत ही निदामत होगी शर्मिंदगी होगी अल्लाह अल्लाह हजरत मौलाना अल्ला। अल्ला। फरमाया करते थे कि दीन की जो मेहनत हो रही है उसको देखकर हमारी तबीयत से खुश हो जाती है उस वक्त जितना काम अभी बाकी है उसको देखकर गमगीन भी तो हुआ करो जो नहीं हो सका उसको देखकर गमगीन भी तो